दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम एमरोडिल सिरप के बारे में कि इसका उपयोग किन किन समस्याओं में किया जाता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं और भी बहुत कुछ जानकारी एमरोडिल सिरप के बारे में। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर। दोस्तों एमरोडिल सिरप अरिस्टो फार्मास्यूटिकल का एक बेस्ट प्रोडक्ट है जिसका यूज खास करके बलगम वाली खांसी में किया जाता है। इसके अंदर एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg की स्ट्रेंथ में होता है। दोस्तों एमरोडिल सिरप के यूज की बात करें तो इसका यूज बलगम वाली खांसी को ठीक करने में किया जाता है। यदि ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो तो उसमें इसका उपयोग किया जाता है। एमरोडिल सिरप के अंदर स्थित ड्रग एम्ब्रोक्सोल म्यूकस को पतला करने में काफ़ी लाभकारी होता है। इससे वह आसानी से बाहर हो जाता है और खांसी में राहत मिलती है। म्यूकस बाहर निकल जाने के कारण हवा अंदर लेना और बाहर निकलना आसान हो जाता है, जिससे छाती में जकड़न, सांस लेने में तकलीफ, घबराहट और खांसी जैसे लक्षणों से राहत मिलती है। दोस्तों ये दवाई बहुत जल्दी ही अपना असर दिखा देती है, जिससे जल्दी ही आराम मिल जाता है। इस प्रकार एमरोडिल सिरप का यूज गीली खांसी को यानी बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। एमरोडिल सिरप के डोज की बात करें तो एडल्ट और 12 साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए 5 ml सिरप आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। 12 से 6 साल की उम्र के बच्चों के लिए 5 ml दिन में 3 बार लिया जा सकता है या 2 बार भी ले सकते हैं। यदि बच्चों की उम्र 2 साल से लगाकर ये 6 साल के बीच की हो तो उन्हें 2.5 ml दिन में 3 बार तक दे सकते हैं। इस प्रकार से इसका इस्तेमाल किया जाता है। डोज के बाद बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। यदि इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो जनरली पेशाब करने में कठिनाई हो सकती है, स्किन पर लाल चकत्ते हो सकते हैं, दस्त लग सकते हैं या फिर सीने में हल्की सी जलन हो सकती है, उल्टी मतली होने की संभावना इससे है। इस प्रकार के इसके साइड इफ़ेक्ट कभी कभी किसी में दिखाई देते हैं। यदि इस प्रकार का हो तो इसे लेना बंद करें और अपना डॉक्टर से मिलें। दोस्तों इसकी एक खास बात यह है कि यदि आप डॉक्टर के बिना ही इसका इस्तेमाल करते हैं तो आप 14 दिन से अधिक लंबे समय तक इसका इस्तेमाल नहीं करना है। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि एमरोडिल सिरप किस प्रकार से काम करता है। दोस्तों एमरोडिल सिरप एक म्यूकोलेक्टिक दवा है। यह नाक, श्वसन नली और फेफड़ों में म्यूकस या कफ को पतला और ढीला कर देता है, जिससे यह खांसी के माध्यम से आसानी से बाहर निकल जाता है और सांस लेने में राहत मिलती है और इस प्रकार से एमरोडिल सिरप काम करता है। अब जानते हैं दोस्तों किन किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर की बात करें तो डॉक्टर की सलाह से ही इसका इस्तेमाल करें, हो सकता है ये कभी कुछ प्रॉब्लम दे दे। और इसी प्रकार यदि किडनी और लीवर से संबंधित कोई समस्या है या पहले से कोई दवाई अगर चल रही हो तो अपने डॉक्टर को अवश्य बताएं ताकि इसका डोज डिसाइड करके दिया जा सके। एमरोडिल सिरप के इंटरेक्शन की बात करें तो कुछ दवाइयों के साथ इसका इंटरेक्शन हो सकता है। उसमें एमोक्सिसिलिन, सेफ्रोक्सिम और इरिथ्रोमाइसिन है। यदि इनका सेवन आप करते हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें ताकि इसका डोज डिसाइड करके दिया जा सके। तो दोस्तों ये थी जानकारी एमरोडिल सिरप के बारे में। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।